फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से ठीक हूँ। तो आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे एक चैलेंजिंग वीडियो। बट ये जो चैलेंज है ये रिक्वेस्टेड नहीं है, ये मैं कर रही हूँ एकदम से न्यू तरीके से। तो आई होप कि आप लोगों को पसंद आएगा। इससे पहले शायद किसी ने भी नहीं किया है, तो चलिए देखते हैं। और हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास का जो बेल आइकन है उसका ऑल बटन पे क्लिक करिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए, साथ में लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आज स्विचिंग चैलेंज तो करूँगी मैं, बट जिससे करूँगी आई थिंक इससे किसी ने भी नहीं किया होगा आज से पहले। तो चलिए देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये है हाजमोला। तो हाजमोला का बहुत सारे पैकेट है, पर मैं एक लूँगी। तो एक ले लेती हूँ मैं, और इससे हम करेंगे। तो इससे हम किस तरीके से करेंगे वो भी देखना है, तो वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच कीजिएगा। लेती हूँ मैं। तो ये देखिए, मैंने एक ले लिया है और बाकी चार का कोई काम नहीं है, तो इसको मैं साइड में रख देती हूँ। तो इस हाजमोला पैकेट के अंदर जो हाजमोला की गोलियाँ है, तो पहले उनको निकाल लेते हैं, ठीक है। तो पहले इसको निकाल लेते हैं। गोलियाँ जो है, 4 गोलियाँ है। तो ये देखिए 4 गोलियाँ है, इसको मैंने निकाल लिया है। अब इसको साइड में रख देते हैं। तो मैंने हाजमोला का जो गोलियाँ है वो उसको अंदर अंदर से निकाल लिया है, और ये देखिए बाहर मैंने रख दिया है। और ये पैकेट एकदम से खाली है, ये देखिए खाली पैकेट है। तो अब हम ये जो पैकेट है इसको फोल्ड करेंगे, ठीक है। तो इसको फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करने के बाद हम इसको हम कुछ इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिए, फोल्ड कर लिया है, ठीक है। अब हम इसको नोज के अंदर डालेंगे, ओके। तो एक सीजिंग मैंने बहुत आसानी से कर लिया। देखिए, बहुत ही मतलब काम का चीज़ है ये। तो चलिए दूसरा ट्राई करते हैं। ओह माय गॉड, 2 हो गया। अब तीसरा ट्राई करते हैं। तो तीसरा भी हो गया, तीसरा भी कर लिया मैंने। ओ माय गॉड, इससे ना बहुत ही अच्छे से हो रहा है, क्योंकि इसका जो पैकेट है ये भी थोड़ा सा हार्ड टाइप का है। नाक मतलब नोज के लिए है, नोज के लिए हार्ड है थोड़ा सा।
तो 4 हो गया, ठीक है। अब 5, तो 5 ही करेंगे हम, ज़्यादा नहीं करेंगे। तो 4 मैंने कर, मतलब 4 मैंने कर लिया है। 5 करने की कोशिश कर रही हूँ बट नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों। ज़्यादा हम ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि नहीं हो रहा है, तो आई थिंक नहीं होगा, इसका काम ख़त्म। अब हम इसको फेंक देते हैं। तो फ्रेंड्स 4 ही मैं कर पाई हूँ, ज़्यादा नहीं कर पाई। 5 सोचा था कि 5 तक कर लेंगे, बट पहले ना आसानी से हो रहा था, बट फिर बीच में पता नहीं क्या हो गया। तो बट हाँ, बहुत ही अच्छे से हो रहा था। सीजिंग करते करते ब्लोइंग भी हो, मतलब होने का नाम ले रहा है। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं, और वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और पास का जो बेल आइकन है उसका ऑल बटन पे क्लिक करिएगा। तो चलिए कल मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, आप लोगों का जो प्यारा प्यारा कमेंट है वो बिल्कुल आप लोग करते रहिए, और रिक्वेस्ट जो है वो भी करते रहिए, और हम कोशिश करेंगे एक एक करके आप लोगों का जो रिक्वेस्ट है उसको पूरा करने का। तो टेक केयर, बाय।